तो हे गाइज, मेरे पास है हीरो की प्लेजर, जिसमें काफ़ी समय से गियर बॉक्स से आवाज़ आ रहा था, जिसका काफ़ी मिस्त्री से दिखाने के बाद भी पता नहीं चला कि क्या हो रहा है। तो मैंने खुद से इसे खोला और देखा कि इसमें 2 गियर ख़राब है, जो कि है पहला एक ये है, जिसका MRP मैं आपको दिखा देता हूँ। इसका MRP जो है और ये पार्ट नंबर है हीरो प्लेजर का, जो देख रहे हैं आप 385 रुपये। और सेकेंड एक ये गियर था, इसका भी MRP सेम है और इसका पार्ट नंबर आप देख लीजिए, ये रहा। और रहा ये गियर, जो कि मैंने दोनों चेंज किया है, और साथ में एक मैंने बैरिंग भी चेंज किया है, जो कि ये रहा इसका बैरिंग नंबर, आप नोट कर सकते हैं। इसके बाद मेरा स्कूटी का जो इंजन से आवाज़ आ रहा था, जो कि गियर बॉक्स से था, वो काफ़ी हद तक ठीक हो गया है और मेरा गाड़ी का पिकअप भी सही हो रहा है। तो नेक्स्ट वीडियो के लिए आप मेरे चैनल को ज़रूर देखें।